जय हिंद, जय भारत दोस्तों। आज हम बात करने जा रहे हैं खांसी के अचूक उपाय की, जो कि खांसी को जड़ से ख़त्म कर देगा। यह उपाय हमारा कई लोगों पर आजमाया हुआ है, फिर भी प्रयोग करने से पहले आप अपने चिकित्सक से अवश्य सलाह ले लें। तो आगे आने वाली स्लाइड में इसके बारे में बताया गया है। इसमें आपको 4 चीज़ें लेनी हैं। पहली मेथी, अदरक, तुलसा पत्र, 10-12 तुलसा पत्र लीजिए, और चौथा शहद। इनको प्रथम 3 चीज़ों को उबाल के काढ़ा बना लीजिए। जब आधा गिलास पानी रह जाए, 1 गिलास का आधा गिलास, उसके बाद आग से उतार लीजिए। कुछ हल्का सा गुनगुना जब रह जाए तो उसमें शहद डाल के पी जाइए। कई लोगों पर इसने पहली बार में 70 से 80% फ़ायदा दिखाया है। पूर्ण आराम के लिए 2 से 3 दिन सुबह शाम अवश्य पिएं, और कमेंट्स में लिख के बताएं आपको कितना फ़ायदा हुआ है। जय हिंद, जय भारत। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना न भूलें। इससे हमें मोटिवेशन मिलता है नए नए वीडियो बनाने के लिए, और ऐसे ही अचूक उपाय वाले वीडियो बनाने के लिए। आगे एक क्लिप में आपको मेथी दाना दिखाया जा रहा है। यह है मेथी, फेनुग्रीक भी इसे कहते हैं।